समय के शुरुआत में जब कुछ भी नहीं था, ना आकाश, न जमीन, न दिन, न रात, न समय, न गति, बस एक ही चीज थी, अनंत सागर। और उस सागर की सतह पर धीरे धीरे एक कमल खिला और उस कमल पर विराजमान थे ब्रह्मा, सृष्टिकर्ता, नेत्र बंद, एकाग्र, मौन। लेकिन वो कमल अचानक से नहीं आया था। वो कमल निकला था श्रीहरि विष्णु के नाभि से, जो महासागर की गहराइयों में शेषनाग की सैया पर महामाया के प्रभाव से योग निद्रा में लीन थे। तभी उनके कान से मैल के दो कण गिरे, जो जल में समा गए, और उनसे जन्मे दो असुर, मधु और कैटब। उन्होंने कमल पर बैठे शांत ब्रह्मा को देखा और उन्हें छेड़ना शुरू कर दिया। उनका उपहास किया, घेरा, जैसे सृष्टि उनके लिए कोई खेल हो। भगवान ब्रह्मा विचलित हो उठे और तब उन्होंने पुकारा महामाया को, स्तुति की महामाया की, जो इस संपूर्ण ब्रह्मांड की शक्ति है। त्वं स्वाहा त्वं स्वधा त्वं हि वषट्कारः स्फुरात्मिका सुधा त्वमक्षरे नित्ये त्रिधा मात्रात्मिका स्थिता अर्थमात्रा स्थिता नित्या देवी यां ने च। भगवान ब्रह्मा की पुकार सुनी और अपनी माया को पीछे खींच लिया, और उसी क्षण भगवान विष्णु ने अपने आंखें खोली। वो उठे सागर की गहराई से। न आश्चर्य था, न क्रोध, बस एक उद्देश्य, इन दो असुरों का अंत। युद्ध आरंभ हुआ और युद्ध 5000 वर्षों तक चला। फिर क्या, महामाया ने एक और लीला रची। उन्होंने उन दो असुरों के भीतर अहंकार भर दिया। उनकी आंखें चमक उठीं, गर्व से और अंधे विश्वास से। गर्व में चूर होकर उन्होंने भगवान विष्णु से कहा, हम तुम्हारी युद्ध कला से प्रसन्न हुए विष्णु, हमसे जो चाहो वो वर मांग लो। भगवान विष्णु मुस्कुराए और उन्होंने कहा, ज्यादा कुछ नहीं, बस मुझे तुम दोनों का अंत करने दो। मधु और कैटब फिर से अहंकार में हंसे और उन्होंने कहा, ठीक है, जैसी तुम्हारी इच्छा, लेकिन तुम हमारा वध वहीं कर पाओगे जहाँ जल ना हो। बस फिर क्या था। भगवान विष्णु ने कुछ नहीं कहा। उन्होंने अपने रूप का विस्तार किया, समुद्र से भी परे, समय से भी परे, और उनको अपने जांघों पे रखा और सुदर्शन से उन दोनों असुरों का सर धड़ से अलग कर दिया। जैसे ही सर गिरे, समुद्र शांत हो गया, सब थम गया, और तब वो प्रकट हुई, महाकाली, मुस्कुराते हुई, याद दिलाने की शक्ति वही है जहाँ लोग देखना भूल जाते हैं। खड्गं चक्रगदेषु चापपरिघां शूलं भुषुण्डीं शिरः शङ्खं सन्दन्तीं करैस्त्रिनयनां सर्वाङ्गभूषावृतां नीलाश्मद्युतिमास्य पाददशका सेवे महाकालिकां यास्तौ स्वपिते हरौ कमलजो हन्तुं मधुं कैटभम्।